तो दोस्तों ये है फ्लाई रील। जो ऑरेंज कलर का आप पार्ट देख रहे हैं ये इसका फाइबर होता है, बाकी इसका जो साइड आता है मेटल का आता है। ये आपको मिल जाएगा 99 रुपीज़ में। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी हमारे पास अवेलेबल है, कैश ऑन डिलीवरी नहीं मिलेगा। ये हम हर वीडियो में बताते हैं, फिर भी लोग पूछते हैं। तो ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी अवेलेबल है, पेमेंट आपको पहले करना होता है। सारे आइटम का डिटेल आपको ऊपर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मिल जाएगा।